Dear brothers, today we come for the brothers meeting, Pai Long ka meeting hai. So as we said, I sent the message that today we will learn from the life of Noah and his sons. So maine ye ek passage diya tha aapko padhne ke liye. So it is easy for us to think from what God can speak to us. हमको क्या सीख मिलता है नोआ के जीवन से और उनके बच्चों के जीवन से, और उनका एक पोता भी था नोआ, एक्चुअली इस बेटे का हैम का पोता, उसका नाम निमरॉड, उससे भी थोड़ा वो कैरेक्टर भी जब देख लेंगे. सो उसके लिए वी विल फर्स्ट हियर ब्रदर रत्नस्वामी शेयर समथिंग एंड देन ऑल ऑफ अस, आप लोग को जो कोई पढ़ा है आपको कुछ सीख मिला है उनसे, तो वॉट एवर लेसन यू हैव लर्न फ्रॉम देयर लाइव्स you can always share anything and then I will share. So brother Ratnaswami, aap share karenge, aur brother Raju hai on the line? Yes brother. Okay, then you can translate to brother Ratnaswami. I thank God for we have come to his presence. Main parmeshwar ka dhanyavad deta hu ki main unki upasthiti mein aaya hu. It is very good to learn lessons from the life of our godly men. तो ये बहुत ही बहुत महत्वपूर्ण है कि हम जो ईश्वर के ईश्वरीय हैं उनके साथ उनके जीवन से हम कुछ सीख सकते हैं. We have to learn lesson from that their bad habits also. और उनके गलत आदतों से भी हम कुछ सीख सकते हैं. So we see about Noah's life that he started good. तो हम नोहा के जीवन से देखते हैं कि उनका नोहा का शुरुआत जो था बहुत बढ़िया था. You see, the whole world was wicked, but Noah was a perfect, blameless, righteous man. उस समय नोहा पूरा दुनिया जो था पूरा बुरा बन गया था, लेकिन नोहा जो था खड़ा था और परमेश्वर के प्रति खड़ा था और धर्मी था. He found God's grace in the sight of God. तो नोहा जो है परमेश्वर के द्वारा अनुग्रह है उस पे हुआ. So he walked with God and obeyed all his commandments as God commanded to him. तो नोहा परमेश्वर के साथ साथ चलता था और जो भी परमेश्वर ने उससे आज्ञा दी थी वो सब करता था. You see, after coming out of the ark, immediately he worshipped the Lord. और हम देखते हैं कि जैसे ही जहाज से बाहर आया तो तुरंत ही परमेश्वर को महिमा दिया. So much long days, after long days, immediately he remembered and worshipped the Lord. और बहुत समय बाद भी परमेश्वर को याद किया और उनको धन्यवाद दिया. So we should learn lesson wherever we go after long journey or long work. We have to learn this habit of worshiping God always. तो हम भी ये परमेश्वर की महिमा करना सीख सकते हैं, हम चाहे जितना भी लंबा यात्रा में हो. Then after coming out of the ark, after worshiping, he as he was farmer, he planted vines in the vineyard. तो जब जहाज से बाहर आया तो नोहा जो था किसान था, तो उसने विनियार्ड का एक प्लांट पौधा लगाया, खेती किया. He started drinking the wine. और वो दाख मधु पीना शुरू कर दिया. Then one day he was over drunk, means drunkard wine, and he was uncovered in his tent. तो वो जो था बहुत उसमें ज्यादा ड्रिंक नशा कर लिया था, दाख मधु पी लिया था और अपने नंगा हो गया था. So he had three sons, we know that, Shem, Ham, Japheth. तो हम जानते हैं उसके तीन पुत्र हैं, सेम, जेपेद और एम. But with his father's naked Ham saw and told his brothers. तो पिता जो जब नंगा हो गया तो उसको भाइयों को उसने बताया. So other two brothers were outside the tent and
You see, verse 23 in the chapter 9, 23, beautiful words. और पति के अध्याय 9 में 23 देखेंगे, बहुत ही बढ़िया सुंदर वचन है. But Shem and Japheth took a garment, laid it on their shoulders, and went backwards, covered the nakedness of their father. Their faces were turned away, and they did not see their father's nakedness. तब सेम और एपे दोनों ने कपड़ा लेकर अपने कंधों पर रखा और पीछे की ओर उल्टा चलकर अपने पिता के नंगी तन को ढांप दिया, और वे अपना मुख पीछे किए हुए थे, इसलिए उन्होंने अपने पिता को नंगा ना देखा. This incident is very beautiful, my dear brothers. तो ये जो घटना है बहुत ही सुंदर है मेरे भाइयों. They did not see their father's nakedness. और वे लोग ने अपने पिता का नंगापन नहीं देखा. And they covered their father's nakedness. तो पिता के नंगेपन को उन्होंने ढांप दिया. Our flesh and our selfishness or our sin says, uncover the sins of others. तो हमारे स्वार्थीपन और ये जो है हम खुला रहता है, लेकिन हमें खुला रहता है. It is a human nature that to find how much fault in the others. तो ये एक मनुष्य का स्वभाव है कि दूसरे के अंदर कमियां निकालने का बन गया है. So we have to cover the sins of others. तो हमें भी दूसरे के पाप को ढांपना चाहिए. Bible says love covers multitude of sins. पवित्र शास्त्र कहता है कि प्रेम जो है बहुतों को पापों को ढांप देता है. So they loved so much Shem and Japheth. तो सेम जो जेपेथ है एपेथ है उन्होंने बहुत प्रेम किया. Sir, after getting from that drunkenness, so Noah cursed Ham and blessed Shem and Japheth. तो इसके बाद क्या हुआ कि once again can brother? Noah cursed him who showed the nakedness to his brothers and blessed Shem and Japheth. तो सेम और जेपत को आशीष दिया, लेकिन हिम को श्राप दिया. So if we do the will of God, then we will be blessed. तो यदि हम परमेश्वर की इच्छा करें तो हम आशीषित हो जाएंगे. The genealogy of Shem Abraham came. तो अब what you say brother? New Shem genealogy. Shem. Shem की वंशावली के बारे में. Yes. So we are blessed in the hair of we are blessed as hair of Abraham. By faith. तो हम लोग विश्वास के द्वारा अब्राहम के वंश होके आशीषित हो गए. So, my dear brothers, please cover all the sins of other brothers and sisters. Love them. तो मेरे भाइयों, हम सब एक दूसरे को पापों को भाई बहनों को पापों को ढापे और उनसे प्रेम करें. God bless us. Amen. प्रभु की स्तुति आशीष करे आपको. आमीन. और किसी कोई ब्रदर्स को भी कुछ शेयर करना है, प्रभु ने आपको क्या सिखाया इस पैसेज में से, आप क्या सीख मिली, एनीथिंग दैट यू रिसीव्ड फ्रॉम द लॉर्ड, दैट व्हाट यू लर्न फ्रॉम दिस लाइफ ऑफ नोआ और आपका व्यक्तिगत जीवन में, तो बच्चों के भी नक्शो. प्रभु की स्तुति हो. नोआ के लाइफ के बारे में ये मुझे पता चला कि जब उसको लाइफ में ट्रायल्स थे, जब वो अकेला था पाप के लिए लड़ने के लिए, अकेला और वो और उसका फैमिली लड़ रहा था कि हमें बचना है पाप से, एक फ्लड आने वाला है, तो वो और उसके बेटे और उनकी बेटियां, बेटियां मतलब बहुए और उनकी वाइफ, सब गॉड को फॉलो करते थे, एकदम ओबीडियंट थे. कुछ ट्रबल नहीं, बहुत पर्सिक्यूशन था उनको, पर्सिक्यूशन था, वो लोगों को मार नहीं चाह रहे थे, लेकिन उनको ऊपर मजाक उड़ाते थे, थट्टा उठाते थे, बहुत सारे उनको इंसल्ट करते थे, पर फिर भी नोवा ने आर्क बनाया और उसने वो चर्च बिल्ड किया स्पिरिचुअली, और उसने उसमें सर्वाइव किया पूरा सी और पूरा स्टॉर्म्स एंड एवरीथिंग.
और उसने आके प्रभु को स्तुति भी दी। लेकिन एक बार वो फ्री हो गया, उसको लगा कि अभी प्रभु मुझे जज नहीं करेंगे, अब अभी मैं अभी कोई मेरे को हार्म नहीं करेगा, तो वो थोड़ा कंप्लेसेंट हो गया और उसने ज्यादा पी ली। उसने थोड़ा बहुत पीता तो फिर भी प्रभु बोलते थे कि कुछ एडिक्शन नहीं हो उसको, उसने ज्यादा पी ली और उसके वजह से उसको, जब उसका बेटे ने उसको बताया, जब उसके बेटे ने उसका इविल बताया, नेकेडनेस बताया अपने ब्रदर्स को, जब उसको मालूम पड़ा तब उसने उसको कर्स दे दिया। लेकिन अगर नोहा ड्रंक ही नहीं होता था तो कुछ बात नहीं बनती थी कर्स देने की। और वो मैं अपने जीवन में ऐसे बोलता हूँ कि मुझे अपने खाने पर, अपने ईटिंग हैबिट्स पे कंट्रोल रखना पड़ेगा। ये नहीं, मैं ट्राई कर रहा हूँ, गॉड सीख कर रहा हूँ ईटिंग हैबिट्स ओवरकम करने के लिए। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि मैं बहुत खा लेता हूँ तो फिर बाद में एकदम आलस हो जाती है और कुछ काम करने को मन नहीं करता, घर पे ये काम करो वो काम करो करके। तो इसलिए मैं प्रभु से पूछ रहा हूँ, प्रभु मुझे हमेशा एक ऐसा आदमी बना जिसको अपने खाने पीने पे, अपने सोने उठने पे, अपने काम करने पे, अपने लेजीनेस पे काबू बन पाऊं मैं, क्योंकि मैं हार्ड वर्किंग बनना चाहता हूँ, हार्ड वर्किंग पर्सन इन द वर्क, ऑफिस, होम, चर्च, एवरीवेयर। जितना मैं लेजी रहूंगा उतना मैं प्रभु के नाम को महिमा नहीं दूंगा, उनके नाम को मैं तुच्छ मानूंगा। इसलिए मुझे आप लोगों जिसको मुझे बर्डन, प्रे कीजिए कि मैं और हार्ड वर्किंग बनूं, मुझे ग्रेस दे गॉड कि मैं हार्ड वर्किंग बनूं। प्रेज गॉड। एनीबॉडी एल्स, और कुछ किसी को शेयर करना है जो व्यक्तिगत जीवन में प्रभु ने आपको दिखाया, क्या सीख मिली आपको? हाँ प्रशांत बोले। नोआ का मैं बुक पढ़ रहा था तो काफी सारे चीज नोआ के किताब से सीखने मिलती है। जैसे अभी अश्विन ब्रदर ने भी बोला कि जब भी गॉड ने उनको बोट बनाने बोला तो पहला ऑफकोर्स ये था कि उस पर किसी ने विश्वास नहीं किया रहेगा, बट उससे भी बड़ा एक चैलेंज था जो मैं देखता हूँ कि मेरे ही नहीं, आई थिंक सबके लाइफ में होती है, एक फाइट विद इन योर ओन माइंड, अपने दिमाग में या मन में एक लड़ाई जो चलते रहती है। और वो ये था, जेनेसिस चैप्टर 6 में लिखा है वर्स 19 में कि वहां पर गॉड उसको कमांड करता है दैट एंड ऑफ एवरी लिविंग थिंग्स ऑफ ऑल फ्लैश यू शैल ब्रिंग टू ऑफ एवरी काइंड इनटू द आर्क। इसका मतलब ये है कि नोहा परमेश्वर ने बोला कि अब ये एनिमल्स को भी तुमको आर्क में लेके आना है। तो जैसे अगर मैं ये बात को सुनता हूँ तो मेरे दिमाग में तो पहला ये आता है, गॉड बोल क्या रहा है, मेरे से तो नहीं होगा ये। मतलब मेरे दिमाग में एक बैटल चालू हो जाता है। कभी कभार ऐसे होता है कि हमें समझ में नहीं आता है, गॉड जो बोलता है वो हमारे परे के भले ही बाहर होता है, बट नोआ एक ऐसे व्यक्ति था वो हमारे आंखों से देखने के लिए भले वो चीज असंभव था या नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल ही था, बट ये लोग ऐसे थे, ऐसे प्रोफेट्स थे जो नहीं दिखते हुए भी उस चीज पर विश्वास करते थे। इसी सिमिलैरिटीज के बारे में मैं अब्राहम में भी देख रहा था। अब्राहम को भी जब एक देश से दूसरे देश में जाने बोला, वो वहां पर जाके देखता है कि कनान के लोग हैं और उसको काफी सारे ऐसे प्रॉमिसेस दिए हैं जो पॉसिबल ही नहीं थे। जैसे बहुत बुजुर्ग होने के बाद गॉड ने बोला कि तू तेरे द्वारा मुझे, मतलब मैं तेरे द्वारा एक जाति बनाऊंगा, मतलब पहले ही बोला था, बट वो उसको आइज़ैक पैदा हुआ। तो मैं वही सोच रहा था कि ऐसे काफी सारे गॉड के प्रॉमिसेस है जो मैं भी देख नहीं पाता हूँ, समझ नहीं पाता हूँ। हाल ही में कोविड के टाइम पे थिंग्स बहुत सारे चीज इतने डिफिकल्ट हो जाते हैं तो कभी कभी समझ में नहीं आता कि होगा कैसे, बट जैसे गॉड सेज डू नॉट बी एंग्शियस, तो मैं सोचता हूँ गॉड कैसे पॉसिबल है। तो मैं नोआ से ये चीज सीखता हूँ कि नो मैटर व्हाट तेरे समझ में नहीं आ रहा या जो भी है, बट गॉड कैन स्टिल फुलफिल दैट प्रॉमिस, गॉड इज गॉड। हम हमारे दिमाग से भले ही समझ नहीं पाते उस बात को, बट हमें नोआ और अब्राहम की तरह उस बात पर विश्वास करना है। वी शैल नॉट लीव बाय व्हाट वी सी बट वी शैल लीव बाय फेथ। सो इट वाज क्वाइट, वो बहुत एनकरेजिंग था मेरे लिए एंड आई एम लर्निंग टू लीव बाय फेथ एंड नॉट बाय व्हाट आई सी। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ। मैं भी जेनेसिस उत्पत्ति पढ़ रहा था तो कुछ चीजें बहुत इंक्रीजिंग मुझे लगा। जैसे परमेश्वर ने देखा कि मनुष्य का हृदय से जो भी निकलता है बुरा ही निकलता है, तो परमेश्वर ने उधर श्राप बोला कि अभी मैं मनुष्य को श्राप नहीं दूंगा, तो क्योंकि वो मन में जो भी आता है वो सब बुरा ही आता है। तो बाद में मैं पढ़ा, परमेश्वर ने बोला कि अभी ठंडा मौसम, गर्म गर्मी, बारिश और कोल्ड सब होते जाएंगे,
तो मैं देख रहा हूँ अभी भी परमेश्वर बारिश कर रहे हैं, धूप भी दे रहे हैं, थोड़ा ठंडा भी हो रहा है, मतलब अपने परमेश्वर के प्रति विश्वास योग्य है परमेश्वर, और वो कर भी रहे हैं, तो ये सब आशीष परमेश्वर के लिए मैं बहुत परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ। तो दूसरा बात, जब भी परमेश्वर ने सब लोग जब वंशज बढ़ गए थे, जो नोहा के वंशज बेटे के द्वारा पूरे पृथ्वी में जब लोग फैलने लगे सभी जगह, तो बढ़ते बढ़ते तो कुछ लोग जगह ने कुछ ये बनाने लगे थे, क्या बोलते, ग्रेट सिटी टेम्पल टावर जैसा तो बनाने लगे थे। परमेश्वर ने बोला कि लेटस, मतलब हम लोग जाए। तो मैं सोच रहा था प्रभु यीशु मसीह और पिता परमेश्वर बोल रहे थे हम लोग उधर जाके उन लोग को गड़बड़ कर दे भाषा में, तो ये लोग एक दूसरे का भाषा पहचानेंगे नहीं और सब अलग अलग हो जाएंगे। तो वो लोग अपने माइंड से करना करने के लिए कोशिश कर रहे थे कि सब मैं जो करूंगा अपनी इच्छा से कर रहे थे, लेकिन परमेश्वर ने जो प्लान था वही हुआ। परमेश्वर ने फिर आज भी मैं देखता हूँ सब अलग अलग भाषा मिलते हैं, तमिल, गुजराती, मराठी, हिंदी, सब अलग अलग, ये सब अभी मान पड़ता है ये परमेश्वर ने सब बनाया है और परमेश्वर का प्लान है कुछ उनके इच्छा अनुसार, तो उनके इच्छा अनुसार सब हो रहा है। हम लोग मैं कुछ नहीं कर सकता क्योंकि परमेश्वर का वचन जो निकल गया है वो कभी बदलते नहीं है। प्रभु की स्तुति, आमीन। हेलो, प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, प्रभुला स्तुति असो। आज आपण ऐकल्याप्रमाणे नोहा बद्दल, नोहाची ऐकत असताना तर ब्रदर रत्नस्वामीने सांगितल्याप्रमाणे जे शेमने जे केलेलं आहे, आपल्या वडिलाची नग्नता झाकलेली आहे, ह्याच एक संदर्भ कसा आहे। आज प्रत्येकाला ते झाकण्याच्या आधी काय विचार असतात, वाईट विचार येतात, पण वाईट हे कधीही वाईट इतरांना सांगण्याकरता मनाची उतावळी जास्त असते। पण शेमने तसं नाही केलं, आपल्या वडिलाची लग्न झाकत असताना त्यानं पाठ मोहरा होऊन त्याने ते झाकलेलं आहे, हे खर सत्य आहे। हे सत्य आम्ही जाणण्याकरता उत्पत्ती याचा 6वा अध्याय आणि 8 वचनामध्ये काय सांगितलेलं आहे, परंतु नोहावर यहोवाची कृपादृष्टी होती। ज्या वेळेस प्रभू देवान ह्या पाण्याने नाश करायच्या वेळेस नोहाला जी आज्ञा दिली, ज्या आज्ञा दिली असताना त्या आज्ञेमध्ये काय सांगितलं, कधी त्याला पाहण्यात आलं नाही, कधी ऐकलेलं नाही पाऊस कसा पडतो, परंतु त्याने काय केला, भयभीती धरून देवाची आज्ञा मान्य केली। आज हा भयभीती धरणारा व्यक्ती जर अयोग्य प्रकार वागत असताना तर आम्ही आमचे विचार कसे असले पाहिजे, आमचे विचार प्रभू समोर न्यायला पाहिजे। आणि शेमने काय केले, आपले विचार प्रभू समोर नेऊन आपल्या वडिलाची नग्नता झाकली। इपिसकरास पत्र त्यामध्ये काय सांगत आहे, इपिसकरास पत्र याचा 4वा अध्याय आणि 17 आणि 18 वचन काय सांगत आहे, यास्तव मी हे म्हणतो व प्रभू समक्ष साक्ष देतो की ज्याप्रमाणे राष्ट्राचे लोकही आपल्या मनाच्या व्यर्थतेत चालतात त्याप्रमाणे तुम्ही यापुढे चालू नये। त्यांची बुद्धी अंधकारमय झाली असता त्यांच्या अंतकरणाच्या कठीणपणामुळे त्यांच्या जे अज्ञान आहे त्यामुळे ते देवाच्या जीवनापासून दूर झालेले आहे, मनाचा एक अंधकारपणा। आज पुष्कळ बंधू बहिणी या नोहाबद्दल सांगत असताना काय करतात, काय नोहानं दारू पिली म्हणून आपण पी प्यायचं, असं नसतं ते। त्यामध्ये देवाची इच्छा काय आहे ते आम्ही जाणून घेतली पाहिजे। देवानं त्याच्यावर नोहावर कृपादृष्टी होती। आज ज्या व्यक्तीवर देवाची कृपादृष्टी होती, मग त्या ज्या देवाला ज्या व्यक्तीला देवाने निवडलं त्या व्यक्तीला देवाची जन्माच्या आधी त्या व्यक्ती कशा आहे देवाला माहित होत। त्यासाठी आज देवाची कृपा आपल्यावर असताना आम्ही प्रत्येकाची जे काय आपण पाहतो किंवा जे काय मी ऐकतो त्या गोष्टी आम्ही झाकल्या पाहिजे, त्या गोष्टीमध्ये आम्ही गंभीर असलं पाहिजे। हे गंभीरपणा आमच्या मनामध्ये असला पाहिजे। आम्ही मनपूर्वक प्रभूजवळ त्या गोष्टी घेऊन जाऊन प्रभूला आम्ही त्याबद्दल विचारणा केली पाहिजे आणि प्रभू समोर सर्व गोष्टी काय उघड आहेत। प्रभूला स्तुती असो, आमेन।
आमीन। मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूँ। नोहा के जीवन से मुझे भी दो चीजें पता चली। एक तो मैं नोहा के जीवन को इस तरह से देखता हूँ, प्री फ्लड एंड पोस्ट फ्लड, मतलब फ्लड के पहले का उसका जीवन और फ्लड के बाद में का जीवन। फ्लड के पहले नोहा परमेश्वर से इतना, परमेश्वर के साथ साथ चलता था, इतना प्रीति रखता था कि वो परमेश्वर की हर बात सुनता था, उसने परमेश्वर की हर आज्ञा मानी, उसने अपने परिवार को भी कितना अच्छे से लेके चला प्रभु के साथ, और उसने परमेश्वर ने बोला वैसे ही उसने एक आर्क भी, खुद का एक जहाज भी बनाया, वो भी खुद के ही पैसे से बनाया। बहुत कुछ, मतलब उसने बहुत सारे किया, लेकिन उसने परिवार के साथ ही किया और उसने परिवार को भी साथ में लेके चला। इससे पता चलता है कि वो परमेश्वर से कितना प्यार करता था और कितना धर्मी था। फ्लड के वक्त भी उसने सब जंगली जानवरों के साथ जहाज में दिन रात काटे, मतलब कैसे कैसे स्वभाव वाले जानवर थे, कितने थे, फिर भी उसने उन सबको झेला और ठीक से रहा और परमेश्वर की हर एक आज्ञा मानी। तो वो उसका वो जीवन तब तक बहुत सही था, लेकिन जब फ्लड जाने के बाद उसका जीवन में थोड़ा, जैसे बुढ़ापे में और बढ़ते गए, उनका जो आत्मिक विषय में वो कमजोर होता हुआ नजर आया, क्योंकि वो एंड में दारू पीना, और इतना दारू पी के उसने अपने शरीर को पूरा बिना वस्त्र के रखा। एंड बाद में वो उसके बेटे ने एक दो हंसा और बाकी दो बच्चों ने उसको आके ढापा। जब उसे पता भी चला कि ऐसा हुआ है, तो एंड के टाइम में ऐसा हुआ कि उसको इतना आत्मिक विषय में ये हो गया था कि उसने अपने खुद के बेटे को ही शराब दे दिया। तो इससे पता चलता है कि हमें भी अपने जीवन में दिन प्रतिदिन पवित्र आत्मा से भरे रहना चाहिए। ऐसा नहीं कि जब कष्ट मुसीबत होता है तभी प्रार्थना में बने रहो, और जब अच्छे दिन आ गए तो फिर बोलते संसार की बातों में, शराब में पड़े रहो, तो ऐसे होने से हम लोग का भी जीवन नाश होने के चांसेस है। एंड सेकंड वन, मैं वो येपेत एंड शेम के बारे में कहूंगा। उन्होंने अपने पिता का जो नंगापन था, झाका, मतलब वो कपड़े से ढक दिया और उन्होंने देखा तक नहीं। तो मैं ये ऐसे ही सोच रहा था कि प्रभु यीशु ने भी, जब हमारे पाप थे, उन्होंने भी कभी हमारा मजाक नहीं उड़ाया, न किसी को देखने दिया। उन्होंने भी हमारे पापों को ढाका, और उन्होंने ढाका भी नहीं, उन्होंने वो अपने ऊपर लेके वो दंड सहा। तो ये एक बहुत, वो एक प्रेम दर्शाता है जो परमेश्वर हमसे करता है। तो ये दो चीजें मुझे नोहा के जीवन से, उनके बच्चों से मुझे सीखने को। प्रभु को धन्यवाद। और कोई है तो आप शेयर करें। I thank God for the today the opportunity. So what we learned, we heard several things from about Noah and Noah's sons. So one thing I want to emphasize that when they actually come seen the nakedness of his father, it is true. Actually, he is naked. He just informed the truth only. He is not telling any lies. But one thing I want to learn from this, even though it's a true, but the person is not present. Noah is not there at the time. He was sleeping. So when the person was not present, I should not tell anything about other person. Definitely it is a sin. So that is what I learned from this life. Even though whenever I am speaking to something else about others, so I immediately ask them forgiveness, because I have done wrong. Because even though I told in the good motive, but the person is not there. So I have to avoid, mainly if the person is not present at the moment, I should not speak about bad thing. But I can speak good things about the others when they are not present. But if I'm speaking something bad news, the person should be there. I have to be telling the friend, like Paul, he said in front of Peter, you are doing hypocrisy. He told in front of he take action like that. So what if the person is not there, I can tell about the good thing, but if the person is not there, I should not tell anything bad about the person. So even the brother or sister or wife or children,
anything like that. So I have to take this stand in this area. I am failing many times. Even recently also, I asked forgiveness from some of the brothers, because even though I told in the good motive, but I am telling in the wrong mood, and the person is not present. So I refrained from this area. I confess my hope that God will help me and overcome in this area. Amen. Amen. Praise the Lord. नुआ के जीवन के बारे में हम नौवे अध्याय में उत्पत्ति का, यदि हम मतलब इसके बैकग्राउंड में परमेश्वर के मन को समझने की कोशिश करें कि नू के समय जो जल प्रलय हुआ, जो जो कंडीशंस आए हैं, उसमें यदि हम परमेश्वर के मन को समझने की कोशिश करें, तो एक चीज पे मेरा ध्यान ऐसा गया, पवित्र आत्मा ने लीड किया कि परमेश्वर जो है नौवे अध्याय में यहाँ बोलते हैं कि जो 9:6 है, छठे में, whoso sheddeth man's blood, by man shall his blood be shed, for in the image of God made he man. कि परमेश्वर को मतलब परमेश्वर का कंसर्न ये है, मेन मतलब उनकी कंसर्न, उनकी सोच ये है कि जो मैंने मेरे इमेज में, जो मैंने मेरे स्वरूप में जो इंसान को बनाया, तो वो मतलब अपनी मांस और लहू की बर्बादी वो ना करे, है ना। अब यदि हम छठे अध्याय में जाते हैं, सारा जो सृष्टि है वो मानव के लिए ही है। ये छठे अध्याय से कैसा होता है उजागर, कि यदि हम छठे अध्याय का 7वां पंक्ति यदि देखें, कि जब परमेश्वर मतलब ये दानवों के कारण और इनके बीच व्यभिचार और हत्या के कारण जब परमेश्वर बहुत ज्यादा निराश हुए, तब परमेश्वर ये बोले, एंड द लॉर्ड सेड आई विल डिस्ट्रॉय मैन हुम आई हैव क्रिएटेड फ्रॉम द फेस ऑफ द अर्थ, कि मैं इंसानों को जो बनाया हो इस विश्व में, मैं उन्हें भी खत्म कर दूं, सारे पशु पक्षी, सारे रेंगने वाले और सब प्राणियों को मैं खत्म कर दूं, है ना। मायूसी इंसान से थी, लेकिन इंसान के चलते सारा सृष्टि बर्बाद होने को था। और उसके बाद फिर 8वें पंक्ति में बोला जाता है, बट नोआ फाउंड ग्रेस इन द आईज ऑफ द लॉर्ड। अब ये 7वें पंक्ति और 8वें पंक्ति के बीच में कुछ समय गया होगा, कितना समय गया होगा हमको नहीं मालूम, लेकिन परमेश्वर ने नू के ओर देखा और नू ने उनके आंखों में उन्होंने अनुग्रह पाया, है ना। और उसके बाद 9वें पंक्ति में लिखा है, दीज आर द जनरेशंस ऑफ नोआ, नोआ वाज अ जस्ट मैन एंड परफेक्ट इन जनरेशन एंड नोआ वॉक्ड विद गॉड। नू एक अकेला ऐसा इंसान था, अकेला इंसान, यहाँ पे उसके परिवार के बारे में भी नहीं बोला, नू एक अकेला इंसान ऐसा था कि जो परमेश्वर के डर में चलता था और जो मतलब ये सब तौर तरीकों में उसने इन्वॉल्व नहीं हुआ था, ना अपने परिवार को शायद इन्वॉल्व होने दिया था, और वो परमेश्वर के नजर में सिद्ध पाया गया, तो उसने अनुग्रह पाया, है ना। और उसके चलते क्या हुआ, परमेश्वर बाद में बोले कि एक एक जोड़ा हर जानवर का जो है तुम आर्क में ले जाओ, है ना। मतलब जब इंसान से मायूस हुए परमेश्वर, तो पूरी सृष्टि सारे प्राणी के साथ जो है पूरी सृष्टि खत्म होने को था, और जब एक इंसान ने अनुग्रह पाया परमेश्वर के नजर में, तो सारा कुछ जो है, सारी सृष्टि के दो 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 उन्होंने रेस्टोर किए। परमेश्वर के मन को देखिए कि परमेश्वर हमें कितना चाहते हैं कि पूरा विश्व, पूरा ब्रह्मांड की जो रचना है वो मानव के लिए है, कितना प्रेम है परमेश्वर का हम पे। और उसके बाद नू के बारे में, जब नू ने अनुग्रह पाया, नू परमेश्वर के डर पे चलता था, इसलिए उसके बेटे, उसके बहू, है ना, तीन बेटे तीन बहू और वो दोनों खुद, 8 लोग बचे। 8 लोग बचने के बाद
जो अनुग्रह उसने परमेश्वर से पाया वो अनुग्रह का उसने थैंक्स गिविंग कैसे दिया, उसका वो ये परमेश्वर को धन्यवाद कैसे उसने दिया कि वो जैसे ही वो लोग आर्क से निकले तो उसने पहले एक वेदी बनाया और एक बलि अर्पण चढ़ाया। मतलब हमारे जीवन में भी परमेश्वर जब ऐसा कुछ बड़ा काम करते हैं कि जहाँ पे परमेश्वर का हाथ एविडेंट दिखता है, क्लियर दिखता है कि परमेश्वर के अनुग्रह के बिना मैं ये सिचुएशन से निकल के आ ही नहीं सकता था, तो उसके बाद जिस तरह नून ने उसके मतलब एक याद रखने के लिए एक वाचा परमेश्वर के साथ जो बनाया था, वो हमारे जीवन में भी होना चाहिए। हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि परमेश्वर से, परमेश्वर के अनुग्रह से श्वास हमने बनी है, हमारी कोई भी जीवन में अच्छाई जो है वो परमेश्वर की ओर से है, और परमेश्वर के वेदी के बारे में, परमेश्वर के इस काम के बारे में हमेशा हमें याद रखना चाहिए। आमेन। आमेन। प्रेज द लॉर्ड। यस, परमेश्वर ने हमें इस पृथ्वी पे, इस धरती पे रखा है, जैसे उसका वचन कहता है कि हर एक के बारे में उसका कुछ ना कुछ प्लान है, वैसे नूह के बारे में था, इब्राहिम के बारे में था, और नए नियम में देखते हैं तो पौलुस के बारे में था, पत्रस के बारे में था, हर एक के जीवन के बारे में परमेश्वर का प्लान। मगर ये परमेश्वर का प्लान उन्होंने अपने तरीके से उनको आगे चलाया। हमारे इंडिविजुअल के लिए भी परमेश्वर का कुछ ना कुछ प्लान होता ही है। परमेश्वर हमें चुनते हैं, परमेश्वर हमें आशीषित करते हैं, मगर हमें आगे जाके ये देखना है, जैसे मूसा को उन्होंने चुना तो मूसा के द्वारा उन्होंने कई लाख लोगों को आशीषित किया, वैसे पौलुस के बारे में जब पौलुस को उन्होंने चुना, परमेश्वर ने चुना, तो पौलुस के द्वारा उन्होंने कितने सारे पत्रियां लिखी और कई लोगों को, कई मंडलियों की उन्होंने स्थापना करी। वैसे ही हम अपनी जीवन की तरफ यदि देखते हैं तो हमें ये सोचना है कि हम प्रेयर में कहते हैं कि परमेश्वर तू हमें आशीषित कर, परमेश्वर तू हमें ये फलाना चीज दे दे, परमेश्वर तू हमें ये, मगर जब हम देखते हैं कि हमारा जीवन आशीषित हुआ है तो हम अपना अपने जीवन के द्वारा औरों को आशीषित कर सकते हैं या नहीं, हमारे जीवन द्वारा दूसरे लोग आशीषित होते हैं या नहीं। जैसे अभी हमने ये पैंडेमिक के समय देखा हुआ है, बहुत सारे लोगों को बहुत सारी यातनाएं, कठिनाई, परीक्षा में से जाना पड़ा, और वो हर एक के लिए एक मतलब जो जो इसमें से गए हैं हर एक के लिए एक परीक्षा का कठिन समय था। ऐसे में हम अपने लिए क्या कर रहे थे और हम औरों के लिए क्या कर रहे थे, ऐसे में परमेश्वर के द्वारा हमें जो आशीष मिला हम उसको शेयर कर पाए या नहीं कर पाए, ये सोचना हमारे लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि एक प्रकार का पूरे सृष्टि में बदलाव आया हुआ है, और ऐसे बदलाव में भी परमेश्वर हमें कहते हैं कि उसकी उसका सुसमाचार हमें सबको देना है, उसका सुसमाचार हमें बांटना है, शेयर करना है। तो हमें जो आशीष मिले हुए हैं हम औरों के प्रति, औरों के साथ में शेयर करना चाहिए। आने वाला समय और भी कठिन होगा, क्योंकि जैसे नूह के टाइम पे था, उसके टाइम पे भी सब कुछ अनैतिकता के ओर झुकने वाली चीजें चल रही थी, मगर उसने अपने को खुद को बचाया, आर्क बनाया और अपनी जो फैमिली थी उसको सर्वाइव किया। तो हमें ये नहीं कहना चाहिए कि हमारे सृष्टि में ऐसा चल रहा है, हमारे दुनिया में इतनी सारी कठिनाइयां हैं, है कठिनाइयां तो है, परमेश्वर भी जानता है, मगर इतनी सारी कठिनाइयों में भी हमें जो आशीष मिले हैं हम उनको औरों के साथ में शेयर करना चाहिए, हमारा जीवन औरों के लिए भी आशीषित होना चाहिए। थैंक यू। आमेन। प्रेज लॉर्ड। प्रभु को धन्यवाद देता हूँ। नोहा के जीवन के बारे में सच्चे में परमेश्वर को धन्यवाद देता हूँ। उसका 6:9 में लिखा है कि नोहा की वंश ही, नोहा हा पुरुष आपल्या काळाच्या पिढ्यामध्ये न्यायी व पूर्ण होता आणि नोहा देवाच्या संगती चालला। यही मुझे वचन मैं ऍक्च्युअली मनन कर रहा था, तो उसमें लिखा है कि आपल्या काळाच्या पिढ्यामध्ये, तो बाइबल में हर काळ या मतलब और पीढ़ी मतलब वंश जो होता है हर एक इसमें, जैसे कि अब्राहम, इसहाक, याकूब, ये नोहा और ये अपना आदम,
ये सब एक एक पीढ़ी में थे लोग, लेकिन नोहा का पीढ़ी में भी परमेश्वर ने उसके बारे में ऐसा लिखा है कि नोहा आपल्या काळाच्या पिढ्यांमध्ये न्यायी व पूर्ण होता, न्याय और पूर्ण था नोहा तो। लेकिन आज और नोहा के बारे में अभी भी बहुत सारे ब्रदर लोगों ने बताया कि वो जास्ती द्राक्षारस पी के नंगा होके सो गया, लेकिन उसने दो बच्चों ने उसका उसका नंगापन जो है वो ढक दिया। तो ये हमारे जीवन में ये लागू करने के लिए कि नया करार में जब हम आते हैं तो हमको हर एक मतलब हमारे संगति मतलब विश्वासी होने दो या अविश्वासी होने दो, आप जिधर काम करते हैं उधर होने दो, लेकिन हम कभी किसी का दोष नहीं निकालने का या किसी के बारे में न्याय निवाड़ा जल्दी नहीं करने का, क्योंकि प्रभु परमेश्वर ने प्रभु यीशु मसीह ने अपना अपने पापों का क्षमा किया है, इसके लिए हम भी सबका क्षमा करके हमको ये जीवन जीना है। तो इसीलिए नोहा ने भी ऐसा ही किया होगा कि उसने किसी के बारे में, क्योंकि उस बाइबल में ऐसा लिखा है कि उस टाइम के देवा ने पृथ्वी पाहिली, हाँ तेव्हा पृथ्वी देवासमोर भ्रष्ट झाली होती, 11 अध्याय 11 वचन में तेव्हा पृथ्वी देवासमोर भ्रष्ट झाली होती आणि पृथ्वी जात जुल्माने भरली होती आणि देवाने पृथ्वी पाहिली आणि पहा ती भ्रष्ट होती कारण पृथ्वीवर सर्व देहाने आपला मार्ग भ्रष्ट केला होता। इसी पीढ़ी में इसी काल में पूरा पृथ्वी के बारे में परमेश्वर बताता है, लेकिन नोहा एक ही आदमी ऐसा था कि वो न्यायी और पूर्ण था। आज परमेश्वर को जास्ती लोगों की जरूरत नहीं है, जास्ती संख्या की जरूरत नहीं है, प्रभु आज खाली एक आदमी का, एक पश्चातापी हृदय का आदमी आज ढूंढ रहा है। अपना लयोन को शुभवर्त में पढ़ रहा था कि प्रभु के सामने अनेक पापी लोगों का नहीं तो एक पश्चातापी हृदय का आदमी ने एक पश्चाताप किया तो उसके लिए स्वर्ग में धन्यवाद हो जाता है। तो मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूँ कि हमारे जीवन के बारे में भी हमको यही परमेश्वर ने बताया कि तुम किसी का न्याय निवाड़ा मत करो, हर स्त्री का क्षमा करो और किसी का दोष मत निकालो, और यही है जीवन, ये परमेश्वर का जीवन वो नोहा जिया। हमको भी पवित्र आत्मा से आज प्रभु के सामने खड़ा रहने के लिए जो अभिवचन मिलता है, हम भी हर एक क्षण में हर एक टाइम में हम पवित्र आत्मा ग्रहण करके हम भी ये शांति से जीवन जी सकते हैं, जिसके वही है जीवन जो हर एक का क्षमा करना है। एक क्षमा बहुत बुरी, ये मतलब बहुत बड़ी चीज है, ये बहुत बड़ी मतलब ये हमारे ताकत से होता नहीं है, क्योंकि हम भी भ्रष्ट लोग ही है, लेकिन हम हर टाइम अपना पवित्र आत्मा से भरपूर होके हम दूसरे के ऊपर प्यार करके उसका क्षमा करने के लिए बहुत परमेश्वर की कृपा चाहिए, इसके लिए खुद को नम्र करना चाहिए। मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूँ। आमीन। आमीन। सो वी सी ब्रदर्स एंड ब्रदर्स, राजू इज ऑन द लाइन। यस ब्रदर। ओके, सो वी सी ऑन द लाइफ ऑफ नोआ दैट he started so well in the time of difficulties and problems. For 100 years he was faithful to the Lord. तो हम देखते हैं कि शुरुआत में नोहा जो था बहुत विश्वासयोग्य था, परमेश्वर के साथ चल रहा था, बहुत ही अच्छा शुरुआत था और 100 साल तक परमेश्वर के साथ साथ चला। So when he came out of the ark, he gave thanksgiving and praise to God and worshiped God with the clean animals. तो जब वो जहाज से बाहर आया तो परमेश्वर को धन्यवाद दिया, महिमा दिया एक शुद्ध जानवर के द्वारा। He didn't run to do his own work or you know make a house or to cook the food or anything, but first he did first to offer of worship and praise to God. तो वो खाना बनाना और बाकी सब काम नहीं किया, लेकिन पहले परमेश्वर को महिमा दिया। So I learned that you know that when we get up in the morning every day, the first thing is not to rush around here and there doing this work and that work,
but the first to give thanksgiving and praise and worship to God. तो मैं सोच रहा था कि सुबह उठते ही सबसे पहले परमेश्वर के पास हमें जाना चाहिए और परमेश्वर को महिमा देना चाहिए. तो मैं परमेश्वर अपनी इच्छा के अनुसार नहीं जीना चाहता हूँ, आज मैं आपकी इच्छा अनुसार जीना चाहता हूँ. And then verse 21 says, in chapter 8, the Lord smelled a soothing aroma, and the Lord, when we say that. इस पर यहोवा ने सुखदाई सुगंध पाकर सोचा, मनुष्य के कारण मैं कभी. ठीक है. So whenever we offer up our wills to the Lord and not to do our own wills every day, we find that the Lord will be very happy with it. That such a, very few people are there who will offer a living sacrifice to God. तो ऐसे बहुत बहुत कम लोग हैं जो परमेश्वर को महिमा के लिए इच्छा पे जीना चाहते हैं और बहुत कम पाए जाते हैं. So that is one thing, and second thing that how God is so good and so merciful. और दूसरी बात ये कि परमेश्वर कितना दयावंत है और अनुग्रहकारी है. Verse 21 says the second part, I will never again curse the ground on account of man. The intent of man's heart is evil from his youth. तो दूसरे भाग में कहता है कि मनुष्य के कारण मैं फिर कभी भूमि को साफ ना दूंगा. Because it says, for the intent of man's heart is evil from the youth. यद्यपि मनुष्य के मन में बचपन से जो कुछ उत्पन्न होता है वो बुरा ही होता है. See, right from young age, all our heart's desires are very wicked. तो बहुत ही शुरुआत से ही हम देखते हैं हमारा हृदय जो बहुत बुरा है. So even though God destroyed these people with the flood, again after one or two generations, again the second sin and evil began to come into this world. और परमेश्वर ने दुष्ट लोगों को बाढ़ के द्वारा, प्रलय के द्वारा नष्ट भी किया, लेकिन फिर भी दो जनरेशन के द्वारा पाप जगत में आ गया. And so God says, I'll be merciful to them and wait for them to repent. तो परमेश्वर ने कहा मैं उनके प्रति दयावंत रहूंगा और मैं इंतजार करूंगा कि वो मन फिराए. So we also should see that we should not wish for the punishment of all sinners or other people who are doing sin, but to wait for them to repent as God is so merciful and kind. तो हमारा हृदय भी ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि ये लोग पाप कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, तो उनको सजा मिलना चाहिए, बल्कि हमें ये सोचना चाहिए कि हमें उनको मन फिराने का अवसर मिले. Then we see that in Noah, when the difficult times were there, he was so faithful to God and he walked with God. तो नोहा अपने समय में विश्वासयोग्य था और परमेश्वर के साथ साथ चलता था. But when he came into this new world, the whole world belonged to him. Every property was his, and he had such a lot of food. तो जब वो नया संसार में आया तो बहुत सारे खाना थे, बहुत सारा चीजें था. And he got drunk because he drank too much of the wine. और उसने दारू नशा किया, दाख मधु पी लिया, बहुत सारा, बहुत ज्यादा पी लिया. Sometimes when we get too many good things, we can get addicted to so many bad habits, even though it is good. Addicted to food or to the internet or so many other things, so many things that God only has given. तो हमारे पास अगर बहुत कुछ ज्यादा हो जाता है तो खासकर जैसे इंटरनेट के मामले में या खाने के मामले में, ये सब पे हम बहुत ज्यादा उसके प्रति नशा हो जाता है. Like in the days of Noah, people were just eating and drinking and they got so addicted to that. और जैसे नोहा के दिनों में था, सब खाना खाते पीते थे और पूरे नशे में झूम रहे थे. Nowadays people get so much addicted to the mobile that they forget to do all their regular duties. और आज का समय में क्या हो रहा है, सब मोबाइल के प्रति पूरे नशा में हो गए हैं और जो काम रहता है जो डेली का वो नहीं कर पाते. Because Noah drank too much, he suddenly became, he made himself naked. तो नोहा ने ज्यादा नशा किया, दाख मधु पी लिया, जिसके बजाय क्या हुआ, वो नंगा भी हो गया. See, lot of when we drink, people drink alcohol, they also go into sexual immorality. तो जो लोग ज्यादा दारू पीते हैं या नशा करते हैं तो लैंगिक पापों में गिर जाते हैं. Because they lose their sense of shame.
क्योंकि वो जो शर्मिंदे का है उस वो खो देते हैं. Likewise, when we eat too much, also we get into all sorts of sexual problems. तो अभी हम भी ज्यादा जब खाना खा लेते हैं तो हमें भी लैंगिक समस्या आती है. The people in Sodom and Gomorrah had so much food and so much of drink, that's why they went to all sort of sexual problems. और सदम गमोरा में भी यही था कि वहाँ लोग खाना पीना और पीना नशा ये सब बहुत था, जिसके वजह से बहुत सारे वहाँ पे लैंगिक पाप होने लगे. And because of that, Noah also got a disgrace. I mean, he was one towards the end of his life, he did a shameful thing. तो नोहा भी जीवन के आखिरी दौर में आखिरी समय में उसने बहुत ही बुरा जैसा व्यवहार किया. And we also may not be aware of it, especially when we become rich and we get a lot of money and lot of good friends. We may start falling into sin without even being aware of it. और हमें ये पता भी नहीं चल पाएगा, जब हमारे पास पैसा धन सब कुछ ज्यादा आ जाता है तो हम परमेश्वर से भूलते जाते हैं, हमें पता भी नहीं लगता है. That is why we can thank God for all their troubles and problems in life. Because of that, they kept safe from all so many temptations. तो इसलिए हमें परमेश्वर का धन्यवाद देना चाहिए कि जितने भी हमारे जीवन में कठिन संकट और दुख आते हैं, सब जिसकी वजह से हम परमेश्वर के करीब रहते हैं. And then we see the example of the Noah falling naked and his youngest son speaking about it. तो हम देखते हैं कि जैसे नोहा जो है उसमें गिरा तो उसके छोटे भाई जो बेटा था वो उसको बता रहे उसके बारे में. And then we see that his son Ham's son also was involved. His name was Canaan. तो हाम भी जो था वो भी इसमें मौजूद था और उसका नाम हाम का बेटा. He also was involved in it. Yes, हाम का बेटा भी उसमें मौजूद था. Because Noah also cursed Cain his grandson for this. So इसके वजह से उन्होंने ग्रैंड उसके कनान को शापित दिया. So we see that when we keep on backbiting and gossiping about the wrong things we should not say, it becomes a very evil thing into our own lives. तो हम भी जब पीठ पीछे बात करते हैं या इस सब गपशप करते हैं तो बहुत ही बुरा होता है. There are people of God who are godly also who can make mistakes and do the wrong things, but it is not our duty to keep on gossiping about it. तो बहुत सारे गॉडली ईश्वर के लोग होते हैं, परमेश्वर के लोग जन होते हैं जो गलतियां में गिर जाते हैं, लेकिन हमें उनके प्रति पीठ पीछे से बात नहीं करना चाहिए. So that is another lesson we must learn, that especially that we have to be keep learn to talk not to and keep a control over our tongue. तो इसके लिए हमें ज्यादा बात नहीं करना चाहिए, अपने जवान को काबू में रखना चाहिए. And especially they spoke it in a very mocking way, and it was not in a very way of concern. तो बहुत सी ठट्ठे उड़ाने के जैसा बात होता है. So we must speak with the humility of heart. लेकिन हमें नम्रता से हमें बात करना चाहिए. We sing that song Brother Zach wrote, that if someone's failure has not brought concern within my heart, Lord, give me light that I may see. तो हमें उनके प्रति ख्याल रखना चाहिए, जो गिर जाते हैं जो हार जाते हैं उनके प्रति हमें दया होना चाहिए कि उनको मदद करने का. So even in our brothers and sisters in Christ, many of them have faults and problems. All of us have faults and problems. So instead of praying for that, we must pray for them rather than having talking bad about them. So बहुत सारे भाई बहन समस्या से गुजरते हैं, हमें उनके प्रति बात करने से बजाय हम प्रार्थना में लगे रहें. And we must leave it to the elders who have got responsibility to take the action, and not that we should go around spreading bad news and wrong things about other people. तो हमें अगुओं के ऊपर निर्णय लेने के लिए छोड़ देना चाहिए, लेकिन हमें उनके बारे में इधर उधर अफवाह बातें फैलाना नहीं चाहिए. So we learn because it has a very terrible effect on our own lives and our families. क्योंकि बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है परिवार में और हमारे संबंध में. So
And the last thing we learned is about Noah's Ham's grandson. His name was Nimrod. तो अंत में हम पढ़ते हैं नोहा के बेटे के बारे में हेम्ब्रोन के बारे में चैप्टर 10 उत्पत्ति के अध्याय 10 में वर्स 8 वचन 8 एंड नाउ कुश बिकेम द फादर ऑफ निम्रोड एंड ही बिकेम अ माइटी वन ऑन द अर्थ कूस के वंश में से निम्रोद भी हुआ और पृथ्वी पर पहला वीर वही हुआ And verse 10 says, he was a mighty hunter before the Lord. Therefore, it said, like Nimrod, a mighty hunter before the Lord. और वह यहोवा की दृष्टि में पराक्रमी शिकार खेलने वाला ठहरा इससे यह कहावत चली निम्रोद के समान यहोवा की दृष्टि में पराक्रमी शिकार खेलने वाला And at the beginning of his kingdom was Babel. And Erech and Akkad and Calneh in the land of Shinar. और उसके राज का आरंभ सिनार देश में बेबीलोन, एरेक, अकड और कलेन से हुआ. Now Nimrod was a person who was very able. He was a very great and lot of ability and very strong man. और निम्रोद जो एक व्यक्ति था, वो बहुत ही मजबूत व्यक्ति था और बहुत ही पराक्रमी था. He was the descendant of Ham. और वो हैम का वंश में से था हैम का ही वाज हिज हैम्स ग्रैंडसन और वो हैम के पोता था एंड थ्रू हिम दिस होल थिंग अबाउट बेबीलोन हैड स्टार्टेड और इसके द्वारा ही बेबीलोन जो है शुरुआत हो गया दे वांटेड टू बिकम ग्रेट क्योंकि वो महान बनना चाहता था Because of that, they wanted to become great and strong. That's why God made a big confusion among their midst. और वो महान और प्रसिद्ध बनना चाहता था इसके लिए परमेश्वर ने उनके बीच में गड़बड़ी डाली. That is why in the lives of brothers and sisters, all of us, if we want to become great in this world and great in the church, then God will bring it to nothing and there'll be confusion in our lives. तो अगर हम कलीसिया में और चर्च में महान और बनना चाहे संसार में तो हमारे जीवन में गड़बड़ी परमेश्वर डाल देंगे तो वी हैव टू बी लर्न टू बी हम्बल इन हार्ट तो हमें हृदय में नम्रता से नम्र बनना है तो जस्ट लाइक नोआ वाज हम्बल बिकॉज़ ऑफ दैट गॉड केप्ट हिम इन हिज ग्रेस और नोहा जैसे कि वो बहुत ही नम्र था जिसके वजह से परमेश्वर ने उसे बहुत ही सुरक्षित रखा But even though Noah was a humble man towards the end of his life, he also became careless and then many of his descendants also became more and more sinful. और नोहा इवन बहुत नम्र था लेकिन अंत के जीवन में के समय में वो बहुत ही दाकमधु में जीवन हो गया और उसके जो वंशज थे वो भी बहुत ही पापी जीवन में चले गए The most important thing we have to always think is that we should give glory to God and not take credit for ourselves. We should not become proud. तो हमें परमेश्वर की महिमा देना चाहिए ना कि अपनी प्रशंसा करना चाहिए It is very easy for us as such believers And disciples, even in CFC, they become proud and despise other people. और ये बहुत ही आसान है CFC कलीसिया में भी घमंडी बनना ये हमें बना सकता है घमंडी. And then God will resist us and He will be against us and He will not give us grace. और परमेश्वर हमारा विरोध करेगा और परमेश्वर हमें अनुग्रह नहीं देगा. So, dear brothers, let us listen to all, think of all these instances and think about them so that we also can be kept and God can give us grace in our lives. तो हमें भाइयों हमें उनके जीवन के इंसिडेंट घटनाओं से सीखना है और हमें परमेश्वर का अनुग्रह मिला है. Okay, brothers, tomorrow is the Sunday meeting, 10:30. We will all meet tomorrow and let us pray. Father, I pray that you will bless this time, Lord, and help us to remember your word. And remember all these people, Lord, godly characters like Noah, the sons, and what were their faults. Help us to learn from them, Lord. Teach us by your Holy Spirit to walk in your ways and walk humbly before you. Father, we praise you for this time. In Jesus' name, thank you. Amen. Amen.